अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ सब कैरियर होंगे। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। 5 आप ग्रीन लाइन एक्सप्रेस काड़ा बाईपास से थ्रू पास करेगी। अभी काफ़ी अच्छी स्पीड में आ रही है। ए डाउन तेजगाम एक्सप्रेस काड़ा बाईपास से पास हो रही है। तो दोस्तों अब 8 डाउन 7 अप तेजगाम एक्सप्रेस जो कि उकाड़ा बाईपास से पास करेगी अभी।